इंडियन यूट्यूबर जिन्होंने भूत देखे। यस, चौथा पार्ट है हमारी हॉरर सीरीज का। लेट्स सी आज क्या है। बिग शाउट आउट टू हॉरर नाइट्स हिंदी, देख लेना भाई के चैनल को। पहले है बियर बाइसेप्स जी। इस वीडियो में he talks about a very dark phase in his life when he was 11. दो बज रहे time पे he says okay. that he was having a lot of sleep paralysis in night. लेकिन इनके केस में वो sleep paralysis normal नहीं था। जो भाई sleep paralysis मेरे को हुआ है and more creepy. ऐसा लगता है छाती पे आपके कोई बैठा है, मतलब आपका हाथ पैर नहीं हिलते, पता नहीं ऐसा लगता है छाती पे कोई बैठा है कुछ ब्लैक कलर का। So while I did have a lot of sleep paralysis experiences, this one is the story of the scariest sleep paralysis experience. Okay. My sleep paralysis would often include me waking up in my own room. I'd open my eyes and I'd see a shadowy figure in my room. Because I was Ooh. In that sleep paralysis mode, I wouldn't be able to scream or react. So the best What defense mechanism was just closing my eyes and hoping that sleep meets me again. Yes. भाई अगर sleep paralysis कभी भी तुम लोग का ऐसा होता है ना, कभी भी अपनी उंगलियों के टिप या अपने पैर के टोस के टिप थोड़ा सा हिलाने का, फिर पूरा उंगली हिलाने का, फिर हाथ, फिर चले जाता है sleep paralysis. बता रहा हूँ, टिप बता रहा हूँ. This one time when I was sleeping next to my mom, I remember I started feeling something deeper than sleep paralysis. मौत, direct खत्म. Back up, भाई, back. Felt like these little shadowy creatures, this shadowy power was kind of chaining me down to the bed. Whoa. Gradually chained me up entirely. Oh. And I knew something was wrong. I remember those shadowy creatures screaming out something. मेरा फोन वाइब्रेट हुआ, मेरा हार्टबीट स्किप हो गया है। कौन है इतनी रात को? फिर फोन कर दिया कोई हराम पर? हट कहीं देगा, एक मैसेज मत करो। I don't remember what they said. It was like they were welcoming some kind of a lady, some kind of a queen. Getting goosebumps as I say this. Ranveer bhai ko leke jane wale the. I suddenly saw this woman sitting on top of me. Abhi maine bola tha ye cheez abhi. Main dheere baat kyun kar raha hu aise? Pale skin, patchy skin, it was torn up. It had a few blisters, untidy hair. Oh no, dude. And I could only see one of her eyes because her hair was covering the other eye. And with that pale red eye, she was staring down at me while she was sitting on top of me. I couldn't even move my neck because I was paralyzed. So I moved my eyes and I saw my mom sleeping. I tried screaming her name, but I was paralyzed and I couldn't say anything. I felt her fingers on me. 2 years later, I was watching National Geographic, I believe, sitting on top of you. Now, in that show, when they were trying to create a visual representation okay. of this phenomenon, okay. what they showed in that show was exactly what I saw. Whoa! It felt like it was almost the same woman, the same single eye staring down. The same hair on one side. Oh, international travel karti hai. Japan bhi, India bhi. See? Nah, bro. Skip. Next kon hai bhai? Next aao. Nahi bhai, ye jadugar log agar bhoot ki baat kar rahe hai to phir to bhai jaane hi do. Wo apne live stream mein samay rehna aur unke baaki doston ke saath apne real life horror story ko share karte hain. Samay ne kya filter lagaya hai? Guys, sab chale gaye. To watch, okay. to shop or to go to a beach or something. और मैं रॉनी के साथ वहाँ पे जेकब के साथ वहाँ बैठा हुआ हूँ. And Jacob says के मेरे को टॉम एंड जेरी देखने. 25-year-old boy says मेरे को टॉम एंड जेरी देखने. मैं 6-7 साल का बच्चा हूँ. बोला हाँ टॉम एंड जेरी. और उस टाइम पे ना वो VCR होता था. This is around the time you were born. एक VCR tape होता था which you can insert and that starts playing it. So he gets up, he picks up that VCR tape and he's about to put it in the television and the television mein thoda static sa aata hai zara sa, there's a little maine ring movie dekha hai, sorry, static that comes. He's going to put it and then he doesn't put it and he just sits like this with his hand pointing towards the power button of the VCR, thoda slouch hoke aise he's just sitting there. And I said, Jacob, and I hear and I said, Jacob, and again I hear a little bit of whoa. I said, Jacob, what's happening? And then he sort of looks at me. 6 साल का बच्चा इंग्लिश में बात करते हैं ये लोग यार. Whatever. Sorry, मेरा अलग concern है. He was like, nothing. And then he looks again at the TV.
and his eyes, I can feel his eyes rolling up, and I hear, Ronnie, you. And he starts running towards. क्या बोला? His eyes, I can hear. एक मिनट, क्या बोला? मैंने सुना ही नहीं, हेडफोन निकाल दिया. And I hear, Ronnie, you. He starts running towards me, and I go out to the room. Okay. And I shut the door. भाग ले. The door, and he starts banging on the door. तो real story है यार. He said, open the door. Open the door. Ronnie, open the door. But he didn't. And I obviously didn't. And I was shitting my pants. And I'm sitting in the bathroom waiting for them to come. And then after a short time, I hear the car roll. And I hear my parents come. AC? Megan, I run out saying, there's something wrong with Jacob. There's something wrong with Jacob. Can you imagine, भाई 6 साल के बच्चे का ऐसा होएगा भाई? मैं नहीं जा रहा है वो घर पे वापस. तो अभी हम इस वीडियो में आगे बढ़े. Bro, ये edit है. Okay, edit है. थकेश भाई edit है. कुछ आया ना अभी, बोल रहा हूँ, रिपोर्ट मार देगा. वेलकम टू द फेस रिवील. अच्छा, अरे भाई हाँ, तू ये कर ले यार. भाई डरा रहा है यार. रॉनी भाई के साथ भी हुआ है. आज हम लोग हमारे जमानों पुरानी चलती प्रथा को आगे बढ़ाने वाले हैं. वो अपने आप खुला. हवा है, हवा चल रहा है कल्याण में बहुत. रॉनी भाई के इधर बहुत हवा चल रहा है. ओके, 2016 बेस्ट है. उन्होंने अपने चैनल पे यार ये लो क्वालिटी वीडियोस, इट्स ऑलवेज द लो क्वालिटी वीडियोस. उनका निकलना काफी लेट हो गया था और रात बहुत हो गई थी. इतना रात वो राइड करते शहर से बाहर आ गए थे और आगे उन्हें 10-15 किलोमीटर जंगल और सुनसान रास्तों से जाना. वो क्या था? कुछ जो भी है यूट्यूबर है भाई, डोंट प्रिटेंड कि तूने वो देखा नहीं. क्या था वो? जाते वक्त उन्हें रास्ते पर एक औरत दिखती है जिसने दुल्हन जैसे कपड़े पहने थे और सर पे फूल भी लगाया था. ये चीज उनके कैमरे में रिकॉर्ड हो गई थी और वो दिखने में कोई नॉर्मल इंसान. क्या कर रहा है यार? क्या साबित करना चाहता है तू? थी, बल्कि काफी डरावनी थी. वहाँ आसपास कोई गांव या कोई शहर नहीं था. क्या था जो ऐसे ऐसे करके आ रहा था? सिर्फ मैंने ही देखा. इतनी रात को वहाँ एक औरत सफेद कपड़ों में आखिर क्या कर रही थी? और सबसे डरावनी बात तो ये थी कि देखने पर उस औरत का कद किसी नॉर्मल इंसान जैसा नहीं था, बल्कि काफी बड़ा था. और उनका यह भी कहना है कि जैसे ही वो औरत उनके साइड से पास करती है, वो पीछे मुड़ के देखते हैं और वो औरत वहाँ पे नहीं होती. पीछे नहीं देखने का भाई, ऐसा कोई भी दिखे पीछे देखो मत, भूम भूम करो और भाग जाओ. मैं क्या बोल रहा हूँ? अरे मैं क्या बताऊँ? देखो यहाँ से ना कुछ आता है, मेरे को ऐसा लगा. वो राइड कर, ये देखो ये क्या है, ये करते करते ये कौन आ रहा है बाहर? ये कौन आ रहा है इधर से? देखो ये आदमी है ये. नको भाऊ नको, सॉरी करण भाई की एक और स्टोरी. नको यार करण भाई, अंधेरे में खड़ा होने 5 मिनट के लिए सब 10,000 रुपए देंगे. सबसे स्ट्रॉन्ग, हाँ उसने बोला जो भी बाहर खड़ा हो पाता है सब लोग उसको 10,000 रुपए देंगे. बस 5 मिनट के लिए अंधेरे में खड़ा होना है, फोन अंदर छोड़ना है, चाबी अंदर छोड़नी है, सब. तो मैंने सोचा कि मैं कर लेता हूँ. अरे यार कोई टेंशन नहीं है, आई विल गो स्टैंड आउटसाइड एंड आई विल अटेम्प्ट. वन फॉर द टीम. मैंने अपना फोन छोड़ा, मैंने अपनी गाड़ी की चाबी छोड़ी. Okay. मैंने अपने घर की चाबी छोड़ी. ओके. एंड हमने एक रूल बनाया दैट अगर मेरे को डर लगता है, ऑल आई हैव टू डू इज जस्ट नॉक ऑन द डोर. दैट इज ऑल आई हैव टू डू एंड दे विल हैव टू ओपन द डोर. और वो ऐसा दरवाजा होता है, हैंडल होता है ऐसे खींचने वाला. हाँ. वो हैंडल था. अच्छा, वो हैंडल था. तो मैं बाहर गया और मैं खड़ा हुआ. 10,000 रुपए के लिए मैं तो ना करूं भाई, 1 करोड़ दे तो एक बार सोचूं मैं. फिर भी पहला 1 मिनट मैं बिल्कुल यहाँ वाला जो यहाँ पे इस कमरे में हम थे, ये वाला कमरा यहाँ पे था, वहाँ पे मैंने सर टिका के मैं खड़ा हो गया कि ठीक है 5 मिनट है, कुछ नहीं होता. 5 मिनट बहुत होते हैं भाई ऐसी सिचुएशन में होना. 5 मिनट ही, 5 घंटे लगेंगे तुमको. 30-40 सेकंड हुए थे. हाँ. पीछे मेरे गर्दन पे रोंगटे खड़े होने शुरू हो गए क्योंकि अंधेरा में फटती है कुछ भी कर लो और दिमाग में भी इतना बैठ गया. एग्जैक्टली. तो मैंने ना थोड़ी सी ऐसे हॉलवे में वॉक करनी शुरू कर. नहीं, और यहाँ पे जो ड्राइंग थी वहाँ पे जरा सी मूनलाइट आ रही थी तो मैं उसके पास जाते जा रहा था अपने आप को बचाने के लिए. 2.5-3 मिनट हो गए थे, मेरी आंखों की जो थी अंधेरे को गेट यूज्ड टू हो गई थी और मुझे थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हो गया था. पहले तो बिल्कुल अंधेरा था, कुछ भी नहीं देखा. ओके. देन आंखें वर अकस्टम्ड एंड आई स्टार्ट वॉकिंग. ओके. स्लोली. 2.5 मिनट हुए थे, अंदर बैठे हैं मुझे मेरे ऊपर एक प्रैंक प्ले करेंगे. ओके. उन्होंने करा टक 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 कच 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 अंदर से मेरी भाड़ने के लिए.
मेरी फट गई एक जैन की और उन्होंने हंसना शुरू हो गया। फिर उन्होंने दरवाजा खोला, हाँ तेरी फट गई, तेरी फट गई, तेरी फट गई। मैंने बोला मेरी तो नहीं फटी थी, तुमने अंदर से दरवाजा इतनी जोर जोर से दबाना शुरू कर दिया और ये करना शुरू कर दिया। हाँ। अंदर गया मैं कमरे में, उन्होंने दरवाजा बंद करा। उन्होंने बोला अरे तूने बाहर से दरवाजा मारा है, हमने थोड़ी कुछ करा है। बोला मैंने नहीं कराया, तुम अंदर हो, तुम चारों ने अंदर से दरवाजा मारा है, तुमने खच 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 करा है, तुमने हैंडल खींचा है। एंड आई सेड मैंने नहीं, अरे मैंने नहीं करा है, तुमने करा है। एंड दिस वेंट बैक एंड फोर्थ फॉर लाइक 10-15 मिनट्स टिल द गाय जिसका घर था, जो पूजा पाठ करने वाला था, उसने मुझे बोला दैट लिटरली हैड टीयर्स इन हिज आईज। ही सेड मैं कसम खाता हूँ करण, हमने अंदर से ना दरवाजा पे मारा है, ना हमने खट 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 करा है, तुमने करा है तो प्लीज बता दे। मैंने बोला भाई मैंने नहीं करा, मैं झूठ क्यों बोलूं? इमेजिन जिसका घर है उसकी कितनी फटी होगी भाई, सब तो चले जाएंगे, उसको रहने गए उधर। और हम पांचों अपने कमरे में ना। जो लाइट थी वो जरा सी ऐसी फ्लिकर करती है, एंड वी टर्न्ड द डोर एंड द डोर गोस पूरा टाइम। एंड व्हाइल वी आर इनसाइड द रूम एंड देयर इज ऑल ऑफ अस आर इनसाइड येट द डोर मूव्स। और उसके बाद ये थे रात के 3:30 बजे, 3:30 से रात को 4:30-5 बजे तक, कभी भी 3 ही बज रहे, वी कुड हियर आउटसाइड समबडी वॉकिंग इन दैट हॉलवे एंड वी कुड हियर फॉर एन आवर एंड अ हाफ। आर यू सीरियस? इज अ ट्रू स्टोरी मैन। भाई भाई ये करण भाई तुम किधर रहते हो, सब क्या हो रहा है तुम्हारे साथ? ओके मिथ पैट, वो रात के 3 बजे व्लॉग कर रहे थे, तभी वहाँ उनका कंप्यूटर अपने आप स्टार्ट हो जाता है। वो अपने आप किसी वीडियो कॉल रूम में एंटर हो जाते हैं। उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि आखिर हो क्या रहा है। भाई मिथपैट है तो कुछ तो कंटेंट के लिए किया होगा आई फील। कैमरा तो यहाँ पे रुक, ये ऐसे कैसे चालू हुआ? मेरा वेबकैम वहाँ पे कैसे आया? ये मेरे को पता है, ये मेरे को पता है, ये मेरे को पता है। Whoa. दोस्त, hey. दोस्त, you can hear me? शायद ये मेरे को पता है। Mm-hmm. Yeah. तो उनके साथ उस वीडियो कॉल में कुछ रैंडम लोग भी होते हैं। Where are you from? Yeah, yeah. Is that just me? Okay, let's see that. मुंबई से हूँ। ये मेरे को पता है। अरियाना को क्या हुआ? सैम अरियाना क्या चल रहा है? Are you okay? सोफिया और मैं ही बात किया। There's something behind you. बैठने तो भाई ये तो वो है, ये एक वेबसाइट है आई फील, वहाँ पे ये होता है। There's something. ये मेरे को जंप स्केयर से डर लग रहा है, बात वो है, तो लग रहा है कि आने तो अगर कुछ लोगों को समझ टेल यू कि इट वाज जस्ट ए हॉरर गेम कॉल्ड लॉलीपॉप, ये वाला कोई सीरियस हॉरर क्लिप नहीं था। कुछ भी बोलता है यार तू भी यार, मतलब कुछ भी डरा रहा है यार। बट आई थिंक दैट्स इट फॉर टुडे, बहुत ज्यादा हॉरर हो गया आज के लिए, अभी थोड़ा कार्टून बिटून देख के सोएगा मैं। बट इफ सर लाइक करो चैनल पे न्यू तो डू सब्सक्राइब, और हॉरर प्लेलिस्ट में से और वीडियोस देखना तो ये प्लेलिस्ट पे देख लो, एंड अगर हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा तो जरूर जाके देख लेना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तो के लिए पीस।